द शाइन SP न्यू मॉडल PS6 गाड़ी, चेन को लॉक ही नहीं है इसकी। और ये खट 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 आवाज़ कर रहा है। देखना है फ्रंट से प्रोकर पूरा कट गया है साइड से। अब इसको हम उल्टा करेंगे, उसके बाद इसकी साउंड चेक करेंगे। ये देखेंगे क्या साउंड आता है कि नहीं। बहुत गंदा आवाज़ आ रहा है चेन का, टक टक टक, ऐसे लग रहा है कोई बैरिंग टूट गया, लेकिन नहीं, ये चेन का प्रॉब्लम है। इसलिए अगले वाली गाड़ी को हम उल्टा कर देंगे, उसकी वजह से सेट हो जाएगा। ऐसे उल्टा करके लगा दीजिए। हाँ जी भाई।